हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं रिजवान। आप देख रही है मिस्टर इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने घर पर किस तरह से सोल्डरिंग स्टैंड बना सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस प्रोजेक्ट को बनाना सीख लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये हमने लगा लिया यहाँ पे स्टैंड। तो देख सकते हैं चेतक का स्प्रिंग है और इसको हम बनाने वाले हैं सोल्डरिंग स्टेशन। तो ये हमारी फ्लेम, तो दोस्तों देख सकते हैं ये इस तरह से जुगाड़ बन गया। और इसमें हम अपना सोल्डरिंग आयरन दे सकते हैं। सोल्डरिंग आयरन इस तरह से रख भी सकते हैं, और यहाँ से इसको काट लेंगे हल्का सा। तो मैं ग्राइंडर का, ये मेरा ग्राइंडर है, यहाँ से इसको देख सकते हैं ये सोल्डरिंग आयरन स्टैंड बन गया दोस्तों। ये 30 वोट का है, ये 100 वोट का है, कौन से रकम मर्जी आपको। तो इस तरह से बना सकते हैं आप इससे जुगाड़। ये यहाँ पे इस तरह से फिक्स कर लो किसी चीज़ में नट बोल्ट की सहायता से। इस तरह नट बोल्ट की सहायता से फिक्स कर लो। उसके बाद इसमें रखो अपना सोल्डरिंग आयरन। तो दोस्तों देख सकते हैं एकदम फर्स्ट क्लास लगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ किसी और नई अमेजिंग सी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।